दोस्तों गुड मॉर्निंग। और मैं बताऊंगा आपको खांसी की सिरप डेक्स्ट्रोमेथापेन हाइड्रोक्लोराइड सिरप, जो कि सूखी खांसी के काम में ली जाती है। और ये सिरप सरकारी हॉस्पिटल में फ्री दी जाती है। और रिवाज की डोज़ के बारे में बताऊं, अगर सूखी खांसी ज़्यादा है आपको तो ये डोज़ दिन में 3 बार ली जाती है, सुबह और दिन में और शाम को। और अगर सूखी खांसी कम है तो ये 2 टाइम ले दी जाए, सुबह और शाम। और रिवाज के साइड इफ़ेक्ट है जैसे उल्टी होना, चक्कर आना, दस्त होना, ये इसके साइड इफ़ेक्ट है।